अस्सलाम वालेकुम। रावलपिंडी से एहसन भाई हैं जी, उन्होंने ये बेड भेजा था। बेड की ब्रोकन टो थी, फ्रंट सरफेस रफ और डैमेज था, बैक साइड से भी बेड काफ़ी रफ था। एहसन भाई कह रहे थे एक तो इस बेड को अच्छा सा रिपेयर करना है, दूसरा हमेशा वाली बात कि बेड को न्यू लुक भी देनी है। अपनी तरफ से कोशिश की है जी कि एहसन भाई के बेड को अच्छा सा रिपेयर भी करूं और बेड को न्यू लुक भी दूं। मेरी तरफ से तो एहसन भाई का बैट है जी रेडी। बाकी एहसन भाई और आप पे छोड़ते हैं जी, कमेंट्स में ज़रूर बताएं कि आपको बैट की लुक कैसी लगी।